अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर जी सिद्दीकी। आप देख रहे हैं अशफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक। नाज़रीन, ऐसी खांसी या ड्राई कफ, ऐसी खुशक खांसी जो कि मस्तूरात को या वो नौजवान लड़कियों को मेंसेस आने से पहले या मेंसेस के बाद हो जाती है, तो ऐसी खांसी को, ऐसी इस दौरानिए को जो मेंसेस के अंदर दमे की सी कैफियत पैदा हो जाए, मेंसेस आने और मेंसेस के क्या जाने के बाद ऐसी खुशक खांसी हो जिससे जो मरीज़ा को हलकान कर दे, इसके लिए हम आपको एक प्रिस्क्रिप्शन बता रहे हैं। आप ये मेडिसिन इस्तेमाल कीजिएगा, आपकी ये कैफियत इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगी। तो आइए नाजरीन, इस प्रिस्क्रिप्शन को नोट कर लीजिए। जिनकम मेड 30 पावर। जी नाज़रीन, जिनकम मेड 30 पावर 5 कतरे आधे कप पानी में रोज़ाना 4 टाइम लेने से ऐसी खुशक खांसी जो मेंसेस के या तो शुरू में या मेंसेस ख़त्म होने के बाद में हो और मरीज़ा को हलकान कर दे, इंशाअल्लाह ताला इससे ठीक हो जाएगी। तो डॉक्टर जी सिद्दीकी को इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में एक नई प्रेस्क्रिप्शन के साथ हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम। अशफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक को सर्च करने के लिए यूट्यूब बार में आप अशफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक लिखिए। सिंपली आप जब क्लिक करेंगे तो हमारे चैनल के तमाम प्रोग्राम आपके सामने आ जाएंगे। इन्हें वीडियोस पे क्लिक करने के बाद तमाम प्रोग्राम जो आपके सामने जाहिर हुए, अपनी बीमारी के मुताबिक आप प्रोग्राम पे क्लिक करें और उसमें दी गई मेडिसिन को इस्तेमाल करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और गूगल प्लस के ऊपर।